हेलो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा आपको जेडेक्स सिरप। यह जेडेक्स ड्राई कफ रिलीफ सिरप है जो कि हमारे गले के कफ को ख़त्म करती है। यह सूथिंग कूलिंग इफ़ेक्ट एक क्विक रिलीफ है। इसमें डेक्सामेथासोन, हाइड्रोमाइड, क्लोरोफेनेवान मेलेट सिरप है। यह जेडेक्स नाम से आपको मिल जाएगी। यह डॉक्टर रेड्डी कंपनी का रहता है।